जिसके सांस लेने में प्रॉब्लम आते हैं, हेल्थ की प्रॉब्लम है, गल्ब की प्रॉब्लम है, और वो इंसान हमेशा उसको सांस लेने में प्रॉब्लम आते हैं। आज हर्बल दवाई से और मेडिसिन के बिना आप अपने घर में जो सामान आपको बहुत इजी से मिलेगा, आपके इलाज हो सकते हैं। जिसकी सांस की तंगी है, तनफ्फुस की तंगी है, उसको स्मोक से दूरी करनी चाहिए। प्याज, कंदा का पानी और उसके साथ नींबू मिला के यह भी पीने के लिए ही बहुत लाजिमी है और सांस की तंगी के लिए ही बहुत फायदा दे सकते हैं। उसके साथ अजवाइन की चाय और पुदीना की चाय, पुदीना को पानी के साथ दम करके, और अजवाइन जो है, अजवाइन के फूल, उसको भी दम करके पीना बहुत सांस की तंगी के लिए बहुत फायदे दे सकते हैं। उसके साथ पानी को गर्म करके और चावल के आटा पानी में डाल के 5 मिनट बॉईल करके, उसके बाद ये भी पीने के लिए बहुत फायदे देते हैं सांस की तंगी के लिए ही। और कॉफ़ी, फारसी में कहवा बोलते हैं और इंग्लिश में कॉफ़ी भी बहुत फायदा दे सकते हैं जिसके सांस की तंगी हो। और पहले ज़िंदगी जीवन में हर मुश्किलात, हर समस्या जब आता है इंसान के जीवन ज़िंदगी में, वो इंसान को मायूस नहीं होनी चाहिए, बल्कि मुश्किलात के सामने, हर समस्या के सामने और सब्र करना, सबूरी श्रद्धा बहुत लाजिमी है। तब अगर इंसान अपने अंदर में टेंशन और हर चीज़ पर गुस्सा करते हैं और हर चीज़ का चिंता करते हैं, टेंशन रखते हैं, परेशान रहते हैं, हर मुसीबत जब आता है और मुसीबत को यानी सब्र करने के बजाय वो इंसान टेंशन में आता है, तब उसके सांस की तंगी बहुत मुश्किलात भी आ सकते हैं। जहाँ क्लीन नहीं है यानी वहाँ पे नहीं जाने चाहिए। जैसे कि जो सिटी उसकी हवा बहुत ख़राब रहते हैं, वो भी उसके सांस लेने में तकलीफ़ होते हैं। और कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा टेंशन को दूर करने की, और जो तरीक़ा मैंने आपको बताया हो वो एक बार ज़रूर इम्तिहान करना। उसके साथ जब ये चीज़ आप पीने से पहले जो मैं पढ़ते हो यह ज़रूर पढ़ना, या मालिक या मालिक या हू, या मालिक या हू या शाफी, या मालिक या हू या शाफी, या शरीफ बाबा, या शरीफ बाबा, यह भी 11 मरतबा पढ़ना। तीसरी मुराक़बे भी कह सकते हो, और सांस को एक बार खींच करके ऐसा सांस को खींच करके वापस छोड़ना। दिन में हर घंटे में 5 टाइम सांस को खींच करके वापस छोड़ना। ये भी सांस की तंगी के लिए ही बहुत फायदा दे सकते हैं। मालिक सबको भला करे, सबको खुश रखे। मेरा आशीर्वाद, मेरा दुआ
हमेशा सब मेरा भक्तों और सब मेरे मुरीदीन और मेरे चाहने वाले के साथ है। सबसे इश्क और मोहब्बत है और मेरा आशीर्वाद हर पल हर लहज़ा मेरे भक्तों के साथ है। हर मुसीबत हर मुश्किल जो मेरा भक्त मेरा मुरीद मेरा नाम को पुकार ले या ज़रीफ, मैं उसकी मदद में पहुँचते हो। सबका मालिक एक, सबके परवरदिगार एक। और यूट्यूब को भी लाइक करें और यूट्यूब को भी सब्सक्राइब करें ताकि न्यू वीडियो आपको पहुंच सके।